गीली तो नहीं होगी थी? ये क्या हो रहा है? आपको सर्दी लगी है? सर्दी लगी है? खांसी आ रही है? क्यों खांसी क्यों आ रही है? पापा गाड़ी आ रही है। गाड़ी तो नहीं आ रही। गाड़ी किधर है आपकी? या आपकी वो येलो वाली गाड़ी किधर है? आपने नीचे गिरा दी थी? आपने नीचे गिराई थी ना? खुद गाड़ी गिरी। खुद कैसे गिर सकती है? आपने गिराई होगी। खुद गाड़ी गिरी होगी। खुद गिरी होगी? कैसे गिर गई खुद? नहीं नहीं, आपने गिराई होगी। आपने गिराई होगी। नहीं नहीं? नहीं। तो किसने गिराई है? खुद गिरी है। खुद गिरी है? वो पुलिस तो नहीं लेगी गाड़ी आपकी? नहीं। हाँ, पुलिस तो नहीं लेगी? चोर ले गया? भाव बंदूक? नहीं बाबा, बंदूक डालो गाड़ी। भाव बंदूक ने गाड़ी नहीं दी? नहीं दी। नहीं दी। अच्छा अच्छा। बाबा पुती आ रही। वही पूती आ रही है तो उठ के क्यों चले गए हो? खड़ा है। मी खड़ा है? क्यों खड़ा क्यों है? मैं पूती कर दी है। पूती कर ली है? क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहे हो? तुम तो गाड़ी चला रहे हो। इधर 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 आओ, इधर आओ, इधर आओ, इनमें भी इधर आओ। इधर दूसरी गाड़ियों के साथ इसको भी रख दो। इसको भी रख दो गाड़ी को। हाँ, रख दो। चलो चलो फिर अब वो कर दो। किसका था बच्चा? मछली का बच्चा अंडे से निकला, पानी में वो खांसी बड़ी गलत टाइम पे। पानी में पानी में फिसला, और बाबा ने और भैया ने और मामा ने शरारती बच्चा ना, तो शरारती बच्चा है। और मामा ने पकाया और हम सब ने खाया और बड़ा मजा आया।